हेलो दोस्तों, आज का हमारा वीडियो है कि आगे के हेडलाइट में जो हैलोजन का बल्ब है इसमें हम एलईडी लगाएंगे। ये मेन लाइट पे ये हमने ये एलईडी बल्ब ले आया हूँ। ये है 550 रुपये का एक है। ये बाइक में लगने वाला बल्ब है ये, जिसमें यहाँ पे फैन भी रहता है और इसमें ये दिया हुआ है हाई बीम 60 वाट का है, लो बीम 35 वाट का, 12 वोल्टेज ये है। अब हम इसकी फिटिंग दिखाएंगे। इसके लिए हम ये ले लिए हैं, ये लॉक टाई है टैप। इसको अभी हम साइड में रखते हैं। एक छोटा सा और मॉडिफिकेशन हुआ है लाइट के लिए। ये जो बैक लाइट है इसका बल्ब फ्यूज हो रहा था, तो इसको हमने ये बल्ब जो है इसमें एलईडी लगाया हूँ जी। इसकी भी लाइट बहुत अच्छी है। ये क्या है, ब्लिंक करती है। इसको भी जला के दिखाऊंगा। ये मीटर में तो एलईडी है ही है। अब क्या है कि मैं अभी अकेले हूँ तो थोड़ा सा वीडियो रोक के लगाना पड़ेगा। इसके लिए अभी क्या है कि एक मैं अभी फिटिंग कर लिया हूँ। जैसे ये है, इसमें कुछ नहीं, ये जो प्लग लगा है इसको हम निकाल लेंगे और इस रबड़ को भी निकाल लेंगे। इसको क्या करना है कि ये सिंपल है, इस पिन को निकाल के बल्ब भी निकाल लेंगे। ये बल्ब निकल आया है और ये इसमें क्या करना है, सबसे पहले इसकी थोड़ी सी फिटिंग दूसरे रहती है। इसमें क्या है, ये जो ब्लैक वाला है इसको पहले बाहर निकाल लेना है। इसको सबसे पहले हम लगाएंगे, फिर अलग से लाइट को लगाएंगे। इसमें क्या है कि इसको हमको घुमा के निकालना पड़ेगा। ऐसे घुमाएंगे फिर इसको निकालेंगे। तो वीडियो बनाने वाला कोई नहीं है, तो ऐसे निकाल लेना है। इसको कुछ नहीं, इसमें क्या है कि ये सीधा फिट रहता है। इस ब्लैक वाले को निकाल लेना है घुमा के। इसको सबसे पहले क्या करना है, इसी को लगाएंगे इसमें। ये जैसे ये ब्लैक वाला है अपना, इसको क्या है सबसे पहले हम इसको लगाएंगे। ये इस कैप को हम लगा लेंगे। ये लग चुका है। अब क्या है, इसमें यहाँ पे अब इसको पिन लगा देना है जैसे इसमें पिन लगी थी। फिर ये कैप लगाने के बाद इसमें बल्ब लगेगा। कैप फिट हो चुका है। अब इसमें क्या है कि जो ये कंपनी वाली ये रबड़ रहती है बाहर वाली, इसको लगा देंगे तो इसमें धूल मिट्टी नहीं जाएगी, तो कांच पीला नहीं पड़ेगा। ये इसको क्या पहले अच्छे से साफ कर लेंगे, धूल लगी है। ये पूरा साफ हो चुका है। अब ये रबड़ को लगाना पड़ेगा यहीं पे। जैसे ये है, इसको हम यहीं पे ऐसे लगाएंगे। इसको अच्छे से फिट कर लेना है। इस रबड़ को लगा लेंगे ऐसे। अब सीधा इसको क्या है, जो कैप हम उसमें लगाए हैं इसको लगा के और थोड़ा सा घुमा देंगे।
इसमें भी क्या करना है, जैसे ये लाइट है, ये लाइट में जो ये वाला भाग है बल्ब का, ये ऐसे नहीं रहेगा, ये ऐसे रहेगा। ठीक, ये बल्ब है। अब इसी कैप में हम इसको लगा देंगे। ये लगा के अब थोड़ा सा घुमा देंगे इसको। ये फिटिंग हो गया है बल्ब। अब ये क्या है ना, इस कंडेंसर को हम क्या करेंगे, इसको यहीं पे लगा देंगे, टाई से लॉक कर देंगे या डबल टैप से। इसका कनेक्शन सिंपल है, यही जो प्लग है इसको हमको इसमें लगा देना है बस। इसको करके हम दिखाते हैं। ये डबल टैप है, इसमें हम डबल टैप लगा देंगे। कुछ इस तरह से लगा लेना है। ये डबल टैप है।